अब हम पढ़ेंगे नेचर ऑफ सोशियोलॉजी। नेचर ऑफ सोशियोलॉजी में क्या है? सोशियोलॉजी एज ए ब्रांच ऑफ नॉलेज हैज इट्स ओन यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स। इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम अदर साइंस इन वेरियस रिस्पेक्ट्स। सोशियोलॉजी है वो एक ब्रांच है नॉलेज की और ये यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स है। ये डिफरेंट है अदर साइंस वेरियस रिस्पेक्ट्स से। Its internal logical characteristic help one to understand what kind of science is। ये इंटरनली लॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक है जो कि हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में व्हाट काइंड ऑफ साइंस, किस प्रकार की साइंस है। जो फर्स्ट है नेचर ऑफ सोशियोलॉजी, उसमें है सोशियोलॉजी इज एन इंडिपेंडेंट साइंस। सेकेंड है सोशियोलॉजी इज़ ए सोशल साइंस नॉट ए फिजिकल साइंस। थर्ड है सोशियोलॉजी इज़ ए कैटेगरिकल एंड नॉट ए नॉर्मेटिव डिसिप्लिन। फोर्थ है सोशियोलॉजी इज़ ए रिलेटिवली एंड एब्स्ट्रैक्ट साइंस एंड नॉट ए कंक्रीट साइंस। फिफ्थ है सोशियोलॉजी इज़ ए प्योर साइंस एंड नॉट एन अप्लाइड साइंस। सिक्स्थ है सोशियोलॉजी इज ए जनरल साइंस नॉट ए स्पेशल साइंस। सेवंथ है सोशियोलॉजी इज ए जनरलाइजिंग एंड नॉट एन इंडिविजुअलाइजिंग साइंस। और एट्थ है सोशियोलॉजी इज ए बोथ ए रैशनल एंड एम्पिरिकल साइंस। फर्स्ट है सोशियोलॉजी इज एन इंडिपेंडेंट साइंस। नेचर ऑफ सोशियोलॉजी का फर्स्ट पार्ट है ये। इसमें है सोशियोलॉजी हैज़ करंटली इमर्स्ड इनटू एन इंडिपेंडेंट साइंस। सोशियोलॉजी है वो करंटली इमर्ज होती है इंडिपेंडेंट साइंस में। इट इज़ नॉट ट्रीटेड एंड स्टडीड एज ए ब्रांच ऑफ एनी अदर साइंस लाइक फिलोसफी और पॉलिटिकल साइंस, फिलोसफी और हिस्ट्री etc। ये ट्रीट नहीं करती स्टडीज एज ए ब्रांच ऑफ एनी अदर साइंस की तरह, लाइक फिलोसफी, पॉलिटिकल साइंस, फिलोसफी और हिस्ट्री etc। एज एन इंडिपेंडेंट साइंस इट हैज़ इट्स ओन फील्ड ऑफ स्टडी, मेथड्स एंड बाउंड्री। यह इंडिपेंडेंट साइंस है जो इसकी खुद की स्टडी की फील्ड होती है और मेथड्स होते हैं और बाउंड्रीज होती हैं। ये फर्स्ट पॉइंट था नेचर ऑफ सोशियोलॉजी का। नेक्स्ट पॉइंट है सेकंड, सोशियोलॉजी इज़ ए सोशल